वाह, ये क्या है? डोरेमोन। वाह, कितना प्यारा डोरेमोन, बहुत सुंदर डोरेमोन। देखिए दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। देखते हैं ये क्या पड़ा हुआ है यहाँ पर। वाह, पैरेट। कितना प्यारा पैरेट। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर पैरेट है ये। आइए दोस्तों, देखते हैं हमें और क्या यहाँ खिलौने मिलने वाले हैं। वाह, ये क्या पड़ा हुआ? वाह, डायनासोर। देखिए दोस्तों, कितना प्यारा डायनासोर है, मगर ये बहुत भूखा है दोस्तों। चलिए दोस्तों, और भी देखते हैं यहाँ पर खिलौने क्या है। वाह, ये पेड़ के ऊपर क्या है? वाह, रैबिट। ओ नो, कितना प्यारा रैबिट है। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर रैबिट। और भी खिलौने हम यहाँ पर ढूंढते हैं, देखते हैं क्या मिलता है और भी। वाह, ये क्या? कबूतर। वाह, कितना प्यारा कबूतर है। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर कबूतर। आइए दोस्तों, और भी यहाँ पर हम खिलौने ढूंढने वाले हैं। ये क्या है? पेड़ के ऊपर उठाकर इसे हम देखते हैं क्या मिल। ओ नो, ये क्या? सीप। वाह, कितना प्यारा सीप है दोस्तों। देखिए, बहुत ही लाजवाब। और भी खिलौने हम यहाँ पर ढूंढने वाले हैं, देखते हैं क्या मिलता है। ये क्या पड़ा हुआ है? वाह, गैंडा। कितना प्यारा गैंडा है। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर, बहुत अच्छा लग रहा है। और भी हम यहाँ पर खिलौने ढूंढने वाले हैं, देखते हैं क्या मिलता है। वो नो, शेर। वाह, कितना प्यारा शेर है। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर। और भी खिलौने देखते हैं यहाँ पर क्या है। ये पेड़ के ऊपर क्या है दोस्तों, देखते हैं इसे। ओ नो, हाथी। वाह, कितना प्यारा हाथी है दोस्तों। देखिए, हाथी मेरा साथी। दोस्तों, और भी हम यहाँ पर खिलौने ढूंढने वाले हैं, देखते हैं क्या मिलता है। वाह, ये क्या? आसमान से गिरा और पेड़ पे अटक गया। हेलीकॉप्टर। देखिए दोस्तों, कितना प्यारा हेलीकॉप्टर, हरे पेड़ पर और हरा हेलीकॉप्टर। दोस्तों, और भी हम खिलौने यहाँ पर ढूंढने वाले हैं, देखते हैं क्या मिलता है। ये क्या है? स्कूटर। वाह, कितना प्यारा स्कूटर, येलो स्कूटर, बहुत ही सुंदर स्कूटर है दोस्तों। देखिए, कितना लाजवाब स्कूटर। आइए दोस्तों, और भी हम यहाँ पर खिलौने ढूंढने वाले हैं। ये क्या है? वाह, ट्रैक्टर। कितना प्यारा ट्रैक्टर। देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर ट्रैक्टर है दोस्तों। और भी खिलौने ढूंढने वाले हैं। ये क्या लटक रहा है? वाह, ट्रक। कितना प्यारा ट्रक। देखिए, इसके 6 पहिए का ट्रक है ये दोस्तों, बहुत ही लाजवाब ट्रक है। और भी देखते हैं यहाँ पर हमें क्या खिलौने मिलने वाले हैं। जेसीबी। वाह, कितनी प्यारी जेसीबी। देखिए दोस्तों, बहुत ही लाजवाब जेसीबी है, बहुत सुंदर जेसीबी। इसके 4 पहिए हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छे लगे। हेलो दोस्तों, देखिए, इतने सारे खिलौने आज हमें मिले यहाँ ढूंढने से। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।